आप लोग, ये दुनिया बौखला गई है, मेरे से नहीं हो रहा यार। और कोई मुझे मिशन मंगल लेके चलो, मैं वहीं बसावट कर लूंगा। और प्लीज मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज मत करना। कैरी मेरे मामा के रॉकेट की फैक्ट्री है, हम ले जाएंगे तुझे मंगल। खैराज मैं तुम्हें जो आइटम दिखाने जा रहा हूँ उन्हें देख के तुम भी बोलोगे मेरे को क्यों फंसा के रखा है, उठा ले रे बाबा उठा ले। तो आओ यार, अपने फेवरेट सुपर हीरो का नाम चिल्लाओ, एक्शन कमिंग, और शुरू करते हैं बिना किसी बकचोदी के। अच्छा, जो लड़के लड़कियों को कहते हैं ना कि तुम तो लड़की हो, तुम्हारे फॉलोअर तो होंगे ही, तो भाई सुन, तुम ठरकी हो, फॉलो तो करोगी। बेटी कौन है तू? अच्छा हाँ, फेम तो मिल ही जाता है, कोई कदर ही नहीं है ना। फिर ये कहते कि हमने स्ट्रगल किया है, करण जौहर लौड़ा लसन। मेरी मम्मी है ऐसी, मैं पीती हूँ पेप्सी, तो क्या करूँ? जंगली गीदड़ है, कोई शेर नहीं, मेरा आशिक जो बना तो तेरी खैर नहीं। एक और लड़की जिसको लगता है वो स्पेशल है, ओ लोमड़ी सी थूत की, ये मेरे कौन है जिसने मुझे पीछे मुड़ के नहीं देखा। ये एटीट्यूड ना 2004 में मर गया था, तुम क्यों जिंदा हो? और इसका पैशन पता क्या है? एक बात बोलूं? बोलो। मैं रहूं या ना रहूं, ये मुस्कान कभी जानी नहीं चाहिए। कभी नहीं जाएगी। मोहब्बत तो तेरी यारा भर निभाऊंगा। ये इंसान नहीं इंसेन है। बावड़ी तो ऐसे हो रही है जैसे कोर्ट ने गलत फैसला सुना दिया हो। पर गुस्से में जब आए और आंखें वो दिखलाए, लड़ते लड़ते गलती से मुस्काए, मैं दिल को ओहो, रिश्ते में दरार, अच्छी लंड मेरा। जब दूसरों से नहीं लड़ रहे होते तो एक दूसरे से लड़ते हैं, और फिर पारस ఒళ్ళంత తుళ్ళింత ఈ వింత కవ్వింత లేలా బాలా ఇరుక్కుపో హత్తుకొని వీరా వీరా। ये रिश्ता क्या कहलाता है? तुम्हें बीमारी है, वो भी छुअत छूत की। हो प्यार बड़ी बुरी चीज आ हुण कन्ना नू हथ लावे नी मुक देना नखरे तेरे मुंडा दिनों दिन मुकदा ही जावे। तू आकड़े च गल ना करे मेरी जान। क्या कहना चाहते हो बे? बहुत गर्मी लग रही है यार, तुम लड़कियों को इतनी गर्मी क्यों लगती है? हम होते ना। बस यही देख के तो बुरे सपने आते हैं। बारबी का नया एडिशन निकला है, लंडधारी बारबी, और इस एडिशन में बारबी की मूछें भी हैं। फिलहाल ये बारबी दुबई में किसी शेख के नवाबी शौक पूरे। बहुत ऑफर आ रहे हैं इसे हॉलीवुड से, यहाँ तक कि स्टीवन भाटी जैसे बड़े बड़े लंके टोपे से कॉल करके पूछ रहे हैं, भैया जी एक बार गान मटका दीजिए, एलए की लड़कियां ट्वर्क करना भूल जाएंगी। क्या इस बात पर झगड़ा करोगे? वो दुल्हन बन के रुखसत हो गई है, वो दुल्हन बन के रुखसत हो गई है, कहां तक कार का पीछा करोगे? तो चिंगाड़ रहा भाई, रुक जा। जिंदगी में मोहब्बत के अलावा और कुछ है नहीं क्या? ये भैंचोद मैं इनकी तरह क्यों बात कर रहा हूँ यार, मेरे से तो। हेलो एवरीवन, तो मैंने एक वीडियो बनाया था और जिसमें बहुत सारे लड़कों को बुरा लग गया है और वो बोल रहे हैं कि मैं लड़कों की रिस्पेक्ट नहीं करती। मैं लड़कों की बहुत रिस्पेक्ट करती हूँ, वो सिर्फ एक कंटेंट था और मेरी किसी को हर्ट करने की कोई सोच नहीं थी। मैं किसी को हर्ट करना नहीं चाह रही थी, वो सिर्फ एक वीडियो थी, और वो भी मैंने स्पेसिफिकली बोला था कि उन लड़कों के लिए जो ऐसा बोलते हैं। ऐसा बोला था मैंने। खैर, मुझे ये बात समझ में आई है कि मेरे ऊपर इस टाइप की वीडियोस नहीं सूट करती हैं, तो मैं आज के बाद ऐसे वीडियोस नहीं बनाऊंगी। एंड रियली सॉरी अगर किसी को भी बुरा लगा है तो या हर्ट हुआ है तो। मैं ऐसी इंसान बिल्कुल भी नहीं हूँ। पबजी की जगह इसे बैन करो ना, इससे बढ़िया तो हमारे बजरंग दल वाले लोग। खैर, ये सिलसिला चलता रहेगा, ये बकचोदी करते रहेंगे और हम इनकी खिल्लियां उड़ाते रहेंगे। इसी के साथ आज के लिए सिर्फ इतना ही। अगर तुम लोगों को वीडियो पसंद आई तो यार लाइक मारो। अगर इस वीडियो पे 1 मिलियन लाइक्स हो गए ना तो मैं अपना टिकटॉक अकाउंट डिलीट कर दूंगा, प्रॉमिस है। और अगर तुम लोग नए हो तो सब्सक्राइब करो यार, वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ लड़ाई करो या फिर चुदाई।